अस्सलामुअलैकुम। टुडे सैड न्यूज़। आज मरी में बहुत अफसोसनाक हादसा हुआ। बर्फ़बारी से एक ही फैमिली के सारे अफराद फौत हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। गाड़ियाँ भी फंस गईं बर्फ़ में। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इनके लिए दुआ कीजिए और प्लीज़ मेरी आने से पहले न्यूज़ लाजमी देख कर आएँ। अपनी हिफाजत खुद करें। आप सबसे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला इन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन।